हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। काफ़ी टाइम से मेरे पास कमेंट आ रहे थे कि ट्रैक्टर को कैसे स्टार्ट करें बिना चाबी के और चाबी के। तो आज मैं आपको बताने वाला हूं। सबसे पहले चाबी को निकालिए और इसके अंदर देखिएगा कचरा तो नहीं है। तो उसके बाद आपको ये चाबी को इसमें लगा देना है और सबसे पहले इसके गियर को न्यूट्रल कर लेना है, फिर इसकी जीभ को भी न्यूट्रल कर लेना है, ये जो है। उसके बाद आपको चाबी को स्टार्ट करना है। यदि स्टार्ट नहीं हो पाता है तो दूसरी टिक बताता हूँ आपको मैं। यदि आपका ट्रैक्टर स्टार्ट नहीं होता है तो आपको नीचे जा करके इसकी ये जीभ होती है, इसके गले पर आपको तेज से पुश करना है। बल्कि पुश नहीं करना, ये अगर आप कर देते हो तो आप चोर माने जाओगे। इसको धीरे से ऐसे पुश करना है और आपका ट्रैक्टर स्टार्ट हो जाएगा। आप देख सकते हो।